इंडेक्स इंडिया में फिर से आप लोगों का स्वागत है। भारतीय रेलवे दे रही है उत्तर भारतीयों को तो क्या है यह तोहफा, आइए देखते और सुनते हैं। रेलवे ने दुर्गा पूजा यानी IRCTC ने दीपावली एवं छठ जैसे महापर्व को ध्यान में रखते हुए मुंबई से रांची के बीच पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया है। रेलवे के प्रवक्ता ने बताया कि दुर्गा पूजा, दीपावली एवं छठ पूजा के अवसर पर यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को ध्यान में रखते हुए तथा यात्रियों की सुविधा के लिए हटिया से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल मुंबई के बीच एक विशेष एसी स्पेशल ट्रेन चलेगी। उन्होंने बताया कि ट्रेन में 02810 हटिया से रविवार 21 एवं 28 अक्टूबर को चलेगी, जबकि ट्रेन संख्या 02811 छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल मुंबई से 22 एवं 29 अक्टूबर को चलेगी। उन्होंने बताया कि इन ट्रेनों में आरक्षण की सुविधा जल्द ही शुरू होगी। इस सुपरफास्ट विशेष ट्रेन की कुल 15 कोच हैं, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। त्योहारों के इस मौसम में रेलवे के अगले 30 दिन में करीब 16 करोड़ यात्रियों को सफर कराएगी। इन 16 करोड़ यात्रियों में 10 लाख अतिरिक्त यात्री होंगे, जिन्हें छठ के दौरान चलाई गई ट्रेनों से लाया एवं ले जाया जाएगा। दुर्गा पूजा, दिवाली और महापर्व छठ पूजा के दौरान पूर्व की ओर जाने वाली ट्रेनें बिहार, पश्चिम और बंगाल, उत्तर प्रदेश के 250 से अधिक फेरे लगाएंगी। कुछ विशेष रेलगाड़ियों में गोरखपुर आनंद विहार स्पेशल एक्सप्रेस, कटिहार दिल्ली हमसफर एक्सप्रेस, दरभंगा जालंधर अंत्योदय एक्सप्रेस, उदयपुर पाटलिपुत्र हमसफर एक्सप्रेस और इलाहाबाद आनंद विहार हमसफर एक्सप्रेस शामिल है। अधिकारी ने बताया कि यात्रियों को भीड़ को संभालने के लिए टिकट जांचने वाले अधिकारी, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स RPF और स्वयंसेवियों की तैनाती की जाएगी। महत्वपूर्ण स्टेशन, डॉक्टरों और एम्बुलेंस की भी व्यवस्था की जाएगी। तो उत्तर भारतीयों के लिए बहुत अच्छी खबर है कि उनको अगर फेस्टिवल सीजन्स में अगर अपने घर को जाना है तो उनको कोई दिक्कत नहीं होगी। इतनी सारी ट्रेनें चलेगी, बस आपको अपने सुरक्षा के ध्यान में रखना है और बी केयरफुल होकर के ट्रेन में यात्रा कीजिए। थैंक्स फॉर द वॉचिंग, हैव ए नाइस डे। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।